हाय गाइस, I'm अनुष्का। क्या आपने कभी सोचा है एक हॉस्पिटल, मॉल या इंडस्ट्री का मशीनरी इतना स्मूथली कैसे चलता है? वेल, बिहाइंड एवरी पावरफुल सेटअप देयर इज वन सीक्रेट, कूलिंग टावर्स। और जब नाम हो बेस्ट कूलिंग टावर्स की, तो क्या नाम दिमाग में आता है? एक्टिव कूलिंग टावर्स प्राइवेट लिमिटेड का। ये लोग टॉप क्वालिटी कूलिंग टावर्स बनाते हैं, लाइक एफआरपी कूलिंग टावर, स्क्वायर शेप कूलिंग टावर, bottle shaped cooling tower, rectangular shaped cooling tower, water cooling tower, induced draft cooling tower, round shaped cooling tower, wooden shaped cooling tower spare parts like PVC fills, PVC eliminators and other related to cooling tower products. हॉस्पिटल हो, मॉल हो या कोई भी इंडस्ट्री, ये कूलिंग टावर्स मेंटेन करते हैं मशीनरी का परफेक्ट टेम्परेचर, ताकि वो मशीन ओवरहीट ना हो, नॉट अबव 32 डिग्रीज एट क्वालिटी, परफॉर्मेंस और ट्रस्ट, यही इनकी आइडेंटिटी है. सो नेक्स्ट टाइम यू सी अ मैसिव इंडस्ट्री रनिंग स्मूथली, you know cooling towers are coming from Active Cooling Towers Pvt. Related inquiries, I'll be mentioning the contact and the email in the caption, so go check it out now.